दोस्तों, हमारा देश भारत जब अंग्रेजों के गुलाम में था, हम अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते थे। हर तरफ सिर्फ अंग्रेजों के जुल्म ही नजर आते थे। सन 1832 ईस्वी में पहली बार लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में रेलवे संचार के माध्यम से भारत को जोड़ने की संभावना की कल्पना की गई। यह कल्पना भारत में फैली हुई असीम प्राकृतिक संसाधनों का दोहन कर ब्रिटेन को समृद्ध करने के लिए थी। अनाज, बहुमूल्य लकड़ियां, कोयला, कपास जैसी तमाम वस्तुएं जो कि ब्रिटिश में ले जाने का सपना था। 1835-36 तक मद्रास के चिरात्री पेट के पास शॉर्ट डिस्टेंस के लिए एक्सपेरिमेंटल रेलवे लाइन का कंस्ट्रक्शन का काम किया गया। उसके बाद सन 1837 ईस्वी में भारत में पहले ऑपरेशनल रेलवे मद्रास के पास रेड हिल रेल रोड में शुरुआत हुई, जिसका उपयोग केवल अनाज, कपास और बिल्डिंग मटेरियल ढोने के लिए होता था। उसके बाद 1840 ईस्वी में भारत के हर क्षेत्र से रेलवे के लिए प्रपोजल आने लगे, जिसमें ईस्ट इंडिया रेलवे के द्वारा कलकत्ता के लिए और GIPR के द्वारा बॉम्बे के लिए था। सन 1845 ईस्वी में बॉम्बे कल्याण लाइन की सर्वे का काम शुरू हुआ, जिसे कि भोर घाट और खंडवा पुणे तक एक्सटेंड किया गया। उसके बाद सन 1852 ईस्वी में पहला स्टीम लोकोमोटिव थॉमसन, जो कि ब्रॉड गेज का लोकोमोटिव था, भारत में लाया गया। और इधर बॉम्बे से थाने के बीच लगभग 35 किलोमीटर की दूरी के रेलवे लाइन का काम कंप्लीट हो चुका था। 16 अप्रैल 1853 यही वह दिन था जब 3:35 पे इंडियन पेनिनसुला की पहली यात्री ट्रेन बंबई में पोरीबंदर स्टेशन, जो कि अभी CST है, और थाने के बीच चलाई गई। इस ट्रेन ने 57 मिनट में अपनी यात्रा पूरी की। सुल्तान, सिंध और साहिब नाम के 3 इंजन ने 14 बोगियों में 400 यात्रियों को अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचाया था। इधर भारत के हर क्षेत्रों में रेलवे के विकास होने लगा, जिसमें 15 अगस्त 1854 को ईस्टर्न सेक्शन की पहली ट्रेन हावड़ा से हुगली के बीच चलाई गई, जिसे पुनदुन तक बढ़ाया गया। साथ ही साउथ रीजन की पहली ट्रेन 1 जुलाई सन 1854 को मद्रास के रोयापुरम से वल्लजाह रोड के बीच 100 किलोमीटर की दूरी पर मद्रास रेलवे कंपनी के द्वारा चलाई गई। उसके बाद 1862 ईस्वी में भारत में पहली डबल डेकर ट्रेन का यूज रेलवे ने किया, जो कि पूरे विश्व का पहला डबल डेकर ट्रेन था। 1863 ईस्वी में बॉम्बे के गवर्नर के लिए पहली फर्स्ट लग्जरी कोच इंडिया में बनाया गया और इसी साल हावड़ा कालका मेल की शुरुआत हुई, 1 डाउन और 2 अप मेल ट्रेन के रूप में। सन 1869 ईस्वी तक पूरे भारत में लगभग 40,000 मील तक रेलवे ट्रैक बिछ चुके थे। उसके बाद 1872 ईस्वी में विश्व का पहला कॉमर्शियल मीटर गेज की शुरुआत की गई, जो कि दिल्ली से रेवाड़ी के बीच थी। फिर 1874 ईस्वी में पहली बार ट्रेन में 4th क्लास एकोमोडेशन की शुरुआत की गई, जिसमें सीट की सुविधा नहीं होती थी, ओनली बेंच दिए गए थे जिस पर यात्री बैठते थे। उसके बाद समय बीतता गया और 1877 ईस्वी में इंडिया रेलवे कॉन्फ्रेंस एसोसिएशन को बनाया गया। उसके बाद 1880 ईस्वी में दार्जिलिंग स्टीम ट्रामवे की शुरुआत की गई, जिसे बाद में दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे के नाम से जाने जाने लगा, जिसकी पहली सर्विस सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग लाइन के बीच हुई थी। इधर रेलवे का विकास थोड़ा कम हो रहा था और भारत में अपनी आजादी के लिए लोग चारों तरफ से हावी हो रहे थे कि किसी भी तरह से अंग्रेज को यहां से भगाना है। इधर 1890 ईस्वी में रेलवे ने 3rd क्लास के पैसेंजर को मेल ट्रेन के में बैठने की अनुमति दी गई। फिर आया 1891, यही वह सन था जब ओखिल चंद्र सेन के कहने पर ट्रेन में टॉयलेट की फैसिलिटीज दी गई और 1897 ईस्वी में पैसेंजर कोच में लाइटिंग की फैसिलिटीज दी गई। देखते देखते हर तरफ रेलवे का विकास होने लगा। उसके बाद 1902 ईस्वी में पहली बार कलकत्ता में इलेक्ट्रिक ट्राम की शुरुआत की गई। इधर 1903 ईस्वी में पहली बार बोगी माउंटेड कोच रेलवे में लाया गया और 1904 ईस्वी में मद्रास में इलेक्ट्रिक ट्राम और 1907 ईस्वी में बॉम्बे में ट्राम की शुरुआत की गई और 1908 ईस्वी में पहली बार इंटरनल कंबस्टन लोकोमोटिव लाया गया, जो कि पेट्रोल से चलते थे। धीरे धीरे रेलवे अपना विकास कर रही थी। फिर 1912 ईस्वी में GIPR के द्वारा पंजाब मेल की शुरुआत की गई और उसके बाद सन 1913 ईस्वी में मुंबई एरिया में सब अर्बन रेलवे की शुरुआत की गई, जो कि कुर्ला कल्याण थाने के बीच की गई थी। 1919 ईस्वी में भुसावल लोको सेट की स्थापना GIPR के द्वारा की गई,
जो कि उस टाइम की एशिया की लार्जेस्ट लोकोमोटिव सेट था। फिर 1925 ईस्वी में पहली बार इलेक्ट्रिक सब अर्बन ट्रेन हार्बर लाइन पे विक्टोरिया टर्मिनल से कुर्ला के बीच चलाए, जो कि 1500 वोल्ट डीसी ट्रैक्शन पे चलते थे। सन 1930 ईस्वी में डकन क्वीन की शुरुआत की गई, जिसे पहली बार WCP-1 लोकोमोटिव ने पुल किया था। और 1934 ईस्वी में फ्रंटियर मेल, जिसे कि आज के डेट में गोल्डन टेम्पल मेल बोला जाता है, की शुरुआत की गई, जिसके कुछ कोच में एसी की सुविधा दी गई थी, जिसमें कि केवल अंग्रेज यात्री बैठते थे, जिसमें कोच के ऊपर बर्फ को रखकर नीचे ब्लोअर की मदद से ठंडी हवा भेजी जाती थी। 1 मई 1937 फ्लाइंग रानी की शुरुआत बॉम्बे से सूरत के बीच की गई। इस तरह से जैसे जैसे देश के हर कोने में रेलवे का विकास हो रहा था, उसी तरह देश के सभी लोग भारत से अंग्रेजों को भगाने की एकदम ठान लिए थे। भारत के हर लोग भारत को अंग्रेज मुक्त करने के लिए सोच लिए थे। इसीलिए 1937 के बाद रेलवे में ऐसा कुछ परिवर्तन नहीं हुआ। फिर 15 अगस्त 1947 को अंग्रेज भारत छोड़कर हमेशा के लिए चले गए। उसके बाद 26 जनवरी सन 1950 में वेस्ट बंगाल में चितरंजन लोकोमोटिव वर्क की स्थापना की गई और 1951 ईस्वी से रेलवे को जोन में बांट दिया गया। सन 1955 ईस्वी में पेराम्बूर में इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की शुरुआत की गई और 1956 ईस्वी में भारत में पहली बार फुली एयर कंडीशन ट्रेन पूर्वा एक्सप्रेस की शुरुआत की गई। उसके बाद लगातार इंडियन रेलवे में परिवर्तन होने लगे। फिर 1957 ईस्वी में इंडियन रेलवे की रिसर्च डेवलपमेंट RDSO की शुरुआत की गई और 1961 ईस्वी में डीजल लोकोमोटिव वर्क की स्थापना की गई, जो कि वाराणसी में है। फिर 1964 ईस्वी में ताज एक्सप्रेस की शुरुआत की गई, नई दिल्ली से आगरा के बीच, जो कि टूरिस्ट के लिए एक बहुत ही पसंदीदा ट्रेन थी। और 1986 ईस्वी में नई दिल्ली में पहली बार कंप्यूटराइज्ड टिकटिंग रिजर्वेशन सिस्टम की शुरुआत की गई। इधर मुंबई पुणे रूट जंगलों, पहाड़ियों, घाटियों से ढके होने के कारण रेलवे का विकास नहीं हो पा रहा था। फिर 1989 ईस्वी में कोंकण रेलवे की शुरुआत की गई, जिसे कि 9 साल के बाद सन 1998 ईस्वी में हरी झंडी दी गई। सन 2000 में पहली बार अल्स्टम के द्वारा LHB कोच इंडियन रेलवे में शामिल किया गया और 26 अप्रैल सन 2005 में इंडियन रेलवे के द्वारा साइंस एक्सप्रेस की शुरुआत की गई और सन 2010 में RCF के द्वारा पहला डबल डेकर ट्रेन इंडियन रेलवे में लाया गया। इस तरह से और भी बहुत सारे परिवर्तन हमारे इंडियन रेलवे में हुए, जिसको कि वीडियो में बता पाना पॉसिबल नहीं है। ये एक छोटी सी इंडियन रेलवे की कहानी थी, जिसे मैंने शॉर्ट में बताने की कोशिश की है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।